કાગ લાગી જાય ને કામ કામ કરે છે ગંદી ઓલાદ આની થોડી દેર તો શોભા દે ન તો ખુદ સોલા ન દૂધાને શોભા દેલા बाल पर रखा गया अंदरी सॉरी कौन सी मैं सब सुन रही थी काय बात कर रहा था कर दे वो भी कदी फाड़ी और वो टीवी को रिमोट कॉस्टली और तारो मात तो कद ले रही છે खराटा हाल तो बार आडी हुई थी आँख ने लगी थी पहली तो टेलीविजन चला दियो 1 मिनट भी आँख ने लगवा दियो काऊ नींद आली था तो कोई काम है कोने मन तो बार पाछो काम के लागनी है अकेली तो सारो काम करो ऊपर हम थोड़ी घनी सोन भी औलाद ने शोभा दे हार तन थोड़ी भी दया ना आवे कि भाई अपनी मम्मी सारा दिन अकेली काम करे छे लान थाक जावे छे सूती छे तो इन क्यों परेशान करा अरे बीच में 2 मिनट आग लागी थी पता को ना कशो क्रम फूटो 8 घंटे बजाए छे कौन आए छे भी टाइम